कुहक मंडल चिड़िया की जादुई कहानी। रतनगढ़ नाम के एक राज्य में एक धनी व्यक्ति रहता था। उसके 3 बेटे थे। पहले 2 बेटों ने दूसरे धनी व्यक्तियों की पुत्रियों से विवाह कर लिया था। केवल सबसे छोटे बेटे का विवाह होना बाकी था। कुछ समय बाद धनी व्यक्ति का देहांत हो गया। तीनों बेटों ने अपने पिता का अंतिम संस्कार किया और जीवन में आगे बढ़ने का प्रयास किया। समय बीतता गया और छोटा बेटा बड़ा होता गया। कुछ दिनों बाद दोनों बड़े बेटे व्यापार करने के लिए समुद्र के पार दूसरे राज्य जाने की तैयारी करने लगे। उनकी पत्नियों ने उन्हें सिंदूर लगाया और आरती कर विदा किया। नौका को सुंदर ढंग से सजाया गया। जाने से पहले दोनों भाइयों ने अपनी पत्नियों और छोटे भाई से पूछा कि वे उनके लिए व्यापार से क्या लेकर आएं। बड़ी बहू ने कहा, मेरे लिए एक सुंदर साड़ी लाना जिस पर सोने, हीरे और मोतियों का काम हो। इसे देखकर हर कोई प्रसन्न हो जाए। छोटी बहू ने कहा, मेरे लिए ऐसा सोने का हार लाना जो समय के साथ रंग बदलता हो और जिसमें नीले हीरे और मणियों का काम हो। जब छोटे भाई से पूछा गया कि वह क्या चाहता है, तो उसने कहा, मुझे किसी हीरे या सोने की चीज की आवश्यकता नहीं है। मेरे लिए केवल एक कुहक मंडल चिड़िया लाना। मुझे यह बेहद पसंद है। यह सुनकर दोनों भाई खुशी खुशी व्यापार करने के लिए निकल पड़े। दोनों भाई एक नए राज्य में पहुंचे। वहां के राजा को भेंट देकर उन्होंने व्यापार करने की अनुमति ली। वे व्यापार में अच्छा लाभ कमाने लगे और राज्य के लोगों से अच्छे संबंध बनाए। व्यापार करते हुए उन्हें अपनी पत्नियों और राज्य की याद आई। उन्होंने बड़ी बहू के लिए सुंदर साड़ी, छोटी बहू के लिए सोने का हार खरीदा और राजा से उपहार लेकर लौटने लगे। जाते समय उन्हें छोटे भाई और कुहक मंडल चिड़िया की याद आई। वे बाजार में चिड़िया ढूंढने गए पर कहीं नहीं मिली। तब वे राजा के पास गए और उनसे कुहक मंडल चिड़िया के बारे में पूछा। राजा ने कहा, मैं तुम्हारे लिए यह चिड़िया अवश्य ढूंढवाऊंगा। राजा ने राज्य भर में घोषणा करवाई कि जो भी कुहक मंडल चिड़िया लेकर आएगा उसे पुरस्कार मिलेगा। सभी चिड़िया पकड़ने वाले जंगल की ओर निकल पड़े। एक बूढ़ा चिड़िया पकड़ने वाला थककर एक पेड़ के नीचे बैठ गया। वह चिंतित था क्योंकि उसने ऐसी चिड़िया के बारे में कभी सुना नहीं था। तभी उस पेड़ पर रहने वाली एक चिड़िया अपने बच्चों को खाना खिला रही थी। बच्चों ने अधिक भोजन की मांग की तो चिड़िया ने कहा, आज इतना ही खाओ। कल तुम्हें इतना खाना मिलेगा कि कभी भूखे नहीं रहोगे। बूढ़े ने चिड़िया की बात सुनी और खुशी से अन्य चिड़िया पकड़ने वालों को इसकी जानकारी दी। सभी ने मिलकर पेड़ पर जाकर कुहक मंडल चिड़िया को देखा। वह चिड़िया बहुत सुंदर थी और इंसानों की तरह बात कर सकती थी। उसे पकड़कर राजा के पास ले जाया गया। राजा चिड़िया को देखकर बहुत प्रसन्न हुए और चिड़िया पकड़ने वालों को पुरस्कार दिए। फिर उन्होंने चिड़िया को दोनों भाइयों को सौंप दिया। दोनों भाई खुशी खुशी चिड़िया और अन्य उपहार लेकर अपने राज्य लौट आए। घर लौटने पर दोनों बहुओं ने अपने पतियों का आरती कर स्वागत किया। भाइयों ने साड़ी और हार बहुओं को दिए और कुहक मंडल चिड़िया छोटे भाई को सौंप दी। सब खुश होकर रहने लगे। कुछ दिनों बाद कुहक मंडल चिड़िया ने छोटे भाई से पूछा, आपके दोनों भाई खुशी से जीवन जी रहे हैं, आप क्यों विवाह नहीं करते? छोटे भाई ने कहा, मेरे लिए कोई उपयुक्त लड़की नहीं मिली। चिड़िया ने कहा, मुझे अनुमति दें तो मैं आपके लिए एक सुंदर राजकुमारी ढूंढ लाऊंगी। चिड़िया ने उड़ान भरी और कई जगहों की यात्रा की। अंत में वह एक द्वीप पर पहुंचा जहां एक राजकुमारी रहती थी। वह अत्यंत सुंदर और गुणों से भरपूर थी। चिड़िया ने राजकुमारी को अपने मालिक के बारे में बताया। राजकुमारी उसे देखने के लिए उत्सुक हो गई। कुहक मंडल चिड़िया छोटे भाई के पास लौटा और उसे पूरी बात बताई। चिड़िया के ऊपर सवार होकर छोटा भाई द्वीप पर पहुंचा। वहां एक सुंदर